21 नंबर की 4 जनरेशन हैं आपके पास जो कंप्यूटर के पीछे लगी हैं। एक जो सबसे पुरानी थी 96 के दौर की, उसमें 4 ग्रिप आए। 2000 से अबव में 3 ग्रिप आए। 2010 में जाके और 8 और 10 में 2 ग्रिप आए। और अब जो लेटेस्ट जनरेशन चल रही है उसमें सिंगल ग्रिप पूरा एक। ठीक है, और कोई क्वेश्चन इसमें? कोई भी पठान उठ के कहीं से भी 2 ग्रिपों वाला इश्यू ले आता है और 3 ग्रिपों वाला, और मुझे कहता है कि सर ये देखे नई गाड़ी में आ रहा है, तो फिर जो चोर की सजा होती है वो उसकी होनी चाहिए। ये उसको बहुत आला गाड़ी समझते हैं। और ये फिर ये भी हमें ही पता है कि रीबॉर्न, रीबर्थ और एक्स सब के अंदर सेम इंजन, सेम जनरेशन। तो ये जरा गहरी बातें हैं जो हमें पता है। आप सिर्फ इस बात पे फोकस रखें कि 10 के बाद सिंगल ग्रिप आ गया। अब जो हम नंबर पढ़ने लगे हैं, ये चाहे सिंगल ग्रिप हो, चाहे 2 ग्रिप हो, चाहे 3 ग्रिप हो, चाहे 4 ग्रिप हो, नंबर सेम रहेंगे। नंबर ग्रिप का डिजाइन, ग्रिप की शक्ल चेंज हो सकती है, नंबर सेम रहेंगे। काउंटिंग सेम होगी। काउंटिंग सेम हर गाड़ी में, हर गाड़ी में। और ये नंबर 1 से शुरू हुआ है, 17 तक गया है, एक ही लाइन में गया। अब इनमें से जो पहली 2 जनरेशन है, 4 ग्रिपों वाली और 3 ग्रिपों वाली, उनमें थी 3-3 लाइनें। कितनी? आपकी किताब बता रही है, ऊपर ग्रिप बने हुए हैं, एक लाइन में 4 ग्रिप है। 3-3 तारें पहली 2 जनरेशन में। उसके बाद जितनी जनरेशन आई 2 और 1 वाली, उनमें 2-2 लाइनें, उनमें 2-2 लाइनें। अब किताब टोटल कितना बता रही है? 82 है, 82 ना, टोटल 82। 3 ग्रिपों में भी 82। उसके बाद आ गई 2 ग्रिपों और 1 ग्रिप वाली गाड़ियां, उनमें भी 82। लेकिन इसमें 3 लाइनों में 82 थे, उनमें 2 लाइनों में 82 होंगे, यानी एक लाइन में 41 होंगे। ग्रिप बड़ा हो जाएगा, ग्रिप बड़ा हो जाएगा। सिंगल लाइन तो आज तक नहीं आया, साइकिल थोड़ी इतना चौड़ा। आपका मेमोरी बैकअप सप्लाई, मेमोरी बैकअप सप्लाई जिसकी वजह से वो कंप्यूटर गजनी बन जाता है, यानी उसकी याददाश्त चली जाती है। जब स्विच ऑफ किया तो उसकी याददाश्त चली गई, हर कंप्यूटर में वो पहले नंबर पे लगी हुई। दैट्स ऑल। दूसरे नंबर की तार है फ्यूल पंप रिले विद इमोबिलाइजर। फ्यूल पंप रिले की तार लगी है इसमें, इमोबिलाइजर वाली। कौन सी? इमोबिलाइजर वाली। गाड़ी इमोबिलाइजर नहीं है,
तो यहाँ पे क्या होगा? कंप्यूटर से आएगा, ECU से खाली अर्थ होगी, है। क्रॉस खाली, अच्छा इसमें क्योंकि इसमें वो तार नहीं है। ठीक है। तार क्यों नहीं है? हो सकता है तार लगी हो, उसमें कनेक्शन नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि गाड़ी मोबिलाइजर वाली है। जोर सोच, जो कंपनी की तरफ से आता है, रिमोट वाली चाबी। ठीक है। नंबर 3, चेक लाइट मेल फंक्शन इंडिकेटर लैम्प। चेक लाइट को कहते हैं। चेक लाइट की हर गाड़ी में तार तीसरे नंबर पे, क्योंकि दूसरे नंबर पे क्या था? मोबिलाइजर, तो तीसरे नंबर। गाड़ी मोबिलाइजर नहीं है तो भी खाली छोड़ी होगी वो। हर गाड़ी के ECU में। हाँ, आगे चलते हैं यार। आप हर गाड़ी से मिला इसलिए दे रहा हूँ ताकि ये पढ़ना सीख जाए। ये ऑल डाटा की एक तस्वीर है, ठीक है। जब ये पढ़ना सीख जाएंगे उसके बाद जिस गाड़ी की भी सामने तस्वीर आएगी उसका नंबर पढ़ लेंगे, उसमें से खाली वाली को काट देंगे और बाकी को अप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो मैं आपको एक सिस्टम समझा रहा हूँ कि आपने चलना कैसे है इसको लेके। चौथे नंबर पे लगा सीरियल डाटा ट्रांसमिशन टू ATCU। सीरियल डाटा ट्रांसमिशन ATCU यानी ऑटोमेटिक गियर की तार, लेकिन गाड़ी मैनुअल है, नहीं तार नहीं होगी, तो खाली होगी, खाली होगी, कनेक्शन नहीं होगा। 5वें नंबर पे लगा सीरियल पोर्ट फॉर मोबिलाइजर। 5वें नंबर पे सीरियल पोर्ट फॉर मोबिलाइजर, लेकिन गाड़ी मोबिलाइजर नहीं है तो खाली होगी। 6वां नंबर वो कहता है होता ही खाली है, दैट्स ऑल। 7वें नंबर पे लगी है मेन गर्म वायर, पावर सप्लाई। मेन गर्म वायर जो आ रही है, पावर सप्लाई बैटरी से कभी नहीं आती, फ्यूज बॉक्स। ठीक है। ये वाला तार वगैरह मेरे भाई खुदा के बंदे, तुम लोग क्या कर रहे हो? किताब क्यों नहीं खोल रही? एक मिनट, बड़ा इलेक्ट्रिशियन तो बनया तुमने। इधर आ, तेरे पास किताब है यार? उसके ऊपर लिखा होगा ECU, इंजन ECU या इंजन या इंजन करंट है, वही जाएगा ना उधर। परेशान क्यों हो रहा है? इनकमिंग को छोड़ दे, अभी रिसीविंग चेक कर, वो क्या रिसीव कर रहा है। इनकमिंग बाद में आगे चल के, ये B1 B2 है। लिखा हुआ उसके साथ प्लस B1। डायग्नोसिस टेस्टर 8 नंबर पे। डायग्नोसिस टेस्टर कहते हैं जहां पे आप अपना स्कैनर लगाते हैं। हेलो, डिफोगर स्विच की तार 10 नंबर पे। इससे ज्यादा नहीं बता रहा, बाकी यहाँ तक लिख के ना। डिफोगर स्विच कहते हैं पिछली शीशे पे जो लाइनें हैं काली, जी ठीक है, उनको जो पल्स गई है वो यहाँ से गई है कंप्यूटर से, क्योंकि क्लाइमेट वाली गाड़ी में ना तो आपको बटन दबाना पड़ता है, ना आपको हाथ पीछे करके कपड़े से साफ करना पड़ता है बाल को। वो इस कंप्यूटर उसको बताता है कि चला दे, वो चलाता है और शीशा साफ हो जाता है।